अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मक्का मुकरमा हरम शरीफ के गिरदो नवा और मताफ में मूसलाधार बारिश हो रही है। अल्लाह अकबर, कितना खूबसूरत मंजर है। ज़रा सोचिए, जो शख्स भी वहाँ बैठकर इस मंजर को अपनी आंखों से देख रहा होगा, कितना लुत्फ़ उठा रहा होगा। सुबहान अल्लाह के बादल घिरे हुए हैं, बारिश बरस रही है, लगता है क्या सुहाना काबातुल्लाह का जलवा। अल्लाह हमें भी बार बार ये मंजर अपनी आंखों से देखना नसीब फरमाए। अल्लाह करे जो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करे, अल्लाह उसे इसी साल अपने घर की बादब हाज़री अता फरमाए।